ये नाजरीन आप देखें bahawalpur में इस टाइम बहुत ही खतरनाक मौसम हो रहा है। और ये देखें नाजरीन बहुत ही तेज आंधी के साथ आप ये देखें नाजरीन, और ये देखें नाजरीन आप मिट्टी, नाजरीन ये मिट्टी के साथ बहुत ही गंदा आंधी, तेज तूफान, लोग छुपते हुए आंधी से। और वो ये आप देख सकते हैं आंधी में ये bahawalpur में क्या हालात होते हैं। नाज़रीन मुंह इधर को नहीं किया जा रहा। नाज़रीन आसमान पे कुछ नजर नहीं आ रहा। नाज़रीन इसे कहते हैं सैंडस्टॉर्म। बहुत ही खतरनाक